अगर आपके शरीर में एंटीबायोटिक की कमी है तो इस तरीके से ज़रूर दूध में, या फिर आपके घुटने में दर्द है या फिर शरीर में कहीं भी दर्द है तो इस तरीके से, जिस तरीके से मैं दूध यूज करने के लिए बता रही हूँ उस तरीके से करेंगे। अब इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। अगर आपके शरीर में एंटीबायोटिक की कमी है तो इस तरीके से ज़रूर दूध में हल्दी डालकर दूध को उबालें। इससे क्या होता है, जो शरीर में कहीं पर दर्द रहता है तो दर्द भी बहुत ही आसानी से दूर हो जाता है। कहीं पे जोड़ों का दर्द रहता है, अगर जैसे कि शरीर में कोई भी बीमारी बार बार हो रहा है, इस तरीके से अगर आप दूध में हल्दी डालकर पिएंगे तो एंटीबायोटिक आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। ये कुदरती देन है, तो बीमारी को कम करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करेगा हल्दी। तो इस तरीके से दूध में हल्दी डालकर और उबालें ज़रूर। एंटीबायोटिक की कमी से शरीर में बहुत सी बीमारियां होता है। अगर स्किन में कोई भी प्रॉब्लम है तो वो भी दूर करेगा, या फिर चेहरे पर कहीं भी छइयाँ है, जो सफ़ेद सफ़ेद छइयाँ रहता है या फिर काला काला, तो वो भी दूर हो जाएगा अगर आप इस तरीके से दूध को इस्तेमाल करेंगे। तो दूध जो है हड्डियों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो अगर आप इस तरीके से हल्दी डालकर दूध पिएंगे तो और भी ज़्यादा आपको विटामिन मिलेंगे, और फिर जोड़ों का दर्द भी बहुत ही आसानी से ख़त्म हो जाएगा। और जब भी आपको कहीं अचानक से चोट लगे तो भी आप इस तरीके से हल्दी वाला दूध पिए। हल्दी डालकर पका ले दूध को, फिर पिए। अगर कच्ची हल्दी मिल रही है तो आप ज़्यादातर हो सके तो कच्ची हल्दी यूज करें, अगर मिले तो। और नहीं मिल रहा है तो आप हल्दी का पाउडर ही यूज करें। ये देखिए दूध उबल गया है। चाहे तो आप इसमें गुड़ या चीनी भी यूज कर सकते हैं। मैं ना गुड़ डालूंगी और ना ही चीनी। ये देखिए दोस्तों, हल्दी वाला दूध तैयार हो गया है। आप भी इस तरीके से हल्दी वाला दूध ज़रूर पिएं, अपने बच्चों को भी पिलाएं। हल्दी वाला दूध फायदेमंद बहुत ज़्यादा होता है। अगर आपको चोट लग गया है, सूजन आ गया है, तो भी अगर आप हल्दी वाला दूध पिएंगे तो बहुत ही आसानी से सूजन गायब हो जाएगा। और सबसे खास बात तो ये है, इसमें एंटीबायोटिक भरपूर मात्रा में पाया जाता है हल्दी में। तो इसीलिए आप हल्दी डालकर ज़रूर दूध को पिए। उम्मीद करती हूँ मेरा वीडियो ज़रूर आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब